जय साथियों, अभी आप देख रहे हैं आज लॉन्ग रनिंग है। ए टीम बी टीम जो सारे लोग आप देख रहे हैं, लड़का लड़कियों का सारे लोग को एक विशेष ढंग से जो तैयारी करवाया जाता है। आप देख रहे हैं लंबा लाइन है। आज लॉन्ग रनिंग लॉन्ग ट्रिप पे सारे लोग निकले हुए हैं। आप लोग भारत माता की जय। कभी कभी लंबा रनिंग लंबा टूर 8 किलोमीटर 10 किलोमीटर दौड़ना ब्रीथिंग के लिए बहुत जरूरी है। आप लोग जाओ, चलते जाओ, बढ़िए आराम से जाओ बेटा। भरो गैप भरो, गैप भरो, सारे लोग गैप भरते जाओ। बहुत बढ़िया। बोल भारत माता के जय। हिलाते जाओ, जरा बेटा। जय हो। हमारी टीम कहाँ है? हमारी टीम ये है, मेरी टीम ये है। चलो लगे रहो भाई। गुड गुड गुड, लगे रहो। चलते रहो। कमान भारत माता के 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 भारत माता के। चलते रहो बेटा, और आराम से चलो, आराम से। बोलो जय श्री राम। तेज कर रहा इसलिए नहीं, प्लीज आप समझिए। बोलो भारत माता की जय। आप देखेंगे रोड पे दौड़ने से बेटर है हम लोग अभी रेत में प्रैक्टिस करते हैं। चुनाव के चलते मेरा ग्राउंड है 2 दिन और बंद है। 3 तारीख को चुनाव है पटना में, उसके बाद मेरा ग्राउंड 4 तारीख को गांधी मैदान खुलेगा। हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। अभी देख रहे हैं, अभी लंबा टूर रहे हैं हम लोग। सारा लड़का लड़की आज सारा दोस्त एक साथ दौड़ रहा है। भारत माता के भारत माता के भारत माता के। लगे रहो बेटा, लगे रहो, लगे रहो। देख रहे हैं लंबा टूर पे हम लोग जा रहे हैं। स्टार्ट करते हैं। भारत माता की
ऐसे दौड़ने से क्या होगा, लंबा ट्रिप है, रोड रनिंग नहीं करें, कोशिश करें बचने का, ग्राउंड में दौड़े आप। वेट में दौड़ने से बहुत सारे फायदे हैं, प्रॉब्लम करने चाहिए। 5 किलोमीटर आप नए धावक है तो बहुत कम 2 किलोमीटर, धीरे धीरे आपको लॉन्ग ट्रिप को बढ़ाना चाहिए। आप देख रहे हैं सारे लड़के लड़के एक साथ रनिंग कर रहे हैं, लंबे टूर पे हम लोग निकले हुए हैं, कम से कम आज 8 से 10 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। तो आप भी दौड़े, वंदे मातरम, भारत माता की जय। साथियों, आप भी हमारी टीम, हमारी संस्था से जुड़ सकते हैं और जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। आप जैसा कि जानते हैं हमारे पास अभी विशेष बैच चलते हैं, 6 से 7 बैच अभी चल रहे हैं, जो अलग अलग टाइम से अलग अलग प्रकार से, नए बच्चों के लिए, पुराने बच्चों के लिए, और जो जिनका थोड़ा दौड़ अच्छा है उनको सारे लोग का अलग अलग बैच चलाया जा रहा है। तो आप भी हमारी टीम, हमारी संस्था से जुड़ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।